देखिए दोस्तों, पहले ये बंदा यूट्यूब पर वीडियो देखता है कुछ विजुअल, और वीडियो को देखने के बाद सोचता क्यों ना मेरे डॉग के साथ प्रैंक किया जाए। तो ये उस डॉग की फ़ोटो को निकलवा लेता है। निकलवाने के बाद ये उसे ट्रिम कर देता है, काट देता है। काटने के बाद ये उसे मेज पर चिपका देता है टेप के साथ। यदि दोस्तों आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑन करें। जब डॉग कुछ देर बाद आता है तो वह अपनी फ़ोटो देखकर शॉक में रह जाता है।